रात के ठीक 12 बजे गांव के एक पुराने घर से हल्की सी हंसी की आवाज आ रही थी। लोगों ने सोचा शायद किसी का छोटा सा प्यारा बच्चा खेल रहा होगा। लेकिन जब दरवाजा खोला गया, अंदर एक छोटा मासूम सा बच्चा अकेला खड़ा था और धीमी धीमी धुन पर नाच रहा था। उसकी आंखें चमक रही थीं और हर कदम के साथ फर्श अपने आप हिल रहा था। अचानक उसकी हंसी बदलकर भारी आवाज में गूंजने लगी, मेरे साथ खेलोगे? लाइट झपकी और बच्चा गायब। बस फर्श पर छोटे छोटे पैरों के गीले निशान रह गए जो धीरे धीरे दरवाजे की तरफ बढ़ रहे थे।